दोस्तों, आखिर क्या है इस परिंदे की हकीकत? क्या ये परिंदा सच में एग्जिस्ट करता है और क्या इसका इस्लाम से कोई कनेक्शन है? तो चलिए बताते हैं। तो सबसे पहले आपको बता दूं कि इस परिंदे की फोटोज और वीडियोस अभी सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रही है और इस परिंदे के बारे में लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं और शेयर करते हुए लिख रहे हैं कि ये परिंदा फ्यूचर से आया है, तो कोई इसको कयामत की निशानी भी बता रहा है और इस परिंदे को ओपियम बर्ड नाम से शेयर भी कर रहे हैं। तो आपको बता दूं कि इस जैसा कोई भी परिंदा इस दुनिया में एग्जिस्ट ही नहीं करता है। ये VFX और AI का कमाल है। ये जो ओपियम बर्ड है ये एक थिंक है और इसका एक टिकटॉक आईडी है जिसका नाम है ड्री VFX। ये एक ब्रांडेड कंपनी है जो इस तरह के क्रिएशन वगैरह बनाते हैं। अल्लाह पाक हमें झूठ फैलाने से बचाए, आमीन।